HP नेवर स्टॉप प्रिंटर, वाईफाई प्रिंटर। इसमें हम एक टेस्ट पेज दे के दिखाते हैं। इस बटन को थोड़ी टाइम प्रेस रखेंगे, पावर लाइट ब्लिंक करेगा, फिर इसको हम छोड़ देंगे। फिर यहाँ से भी टेस्ट पेज निकलेगा। बहुत ही अच्छा प्रिंटर है। 2 पेज में इसका प्रिंट आउट निकलेगा, ये देखिए।